ओके फ्रेंड्स, मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ कि हमारा जो फ्रंट लोड मशीन है, ठीक है, उसके आप जब डेमो देने जाओगे, इंस्टॉल करने जाओगे कस्टमर पॉइंट पे, तो कैसे आपको डेमो और इंस्टॉलेशन करना है। ठीक है, तो डेमो इंस्टॉलेशन में फर्स्ट चीज़ आपको ये ध्यान में रखना है कि इसका जो जहाँ पे रखोगे कस्टमर पॉइंट पे, वहाँ पे मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप टॉयलेट के अंदर रख दो, या आप जहाँ पे ज़्यादा पानी है उस जगह पे नहीं रखना है। ठीक है, तो आप कहाँ पे रखोगे? जहाँ पे मॉइस्चर कम हो, डायरेक्ट सनलाइट ना हो या हीट ना हो। ठीक है, तो उसके बाद फर्स्ट जब कार्टून से ओपन करोगे आप मशीन को, ठीक है, उसके बाद फर्स्ट उसमें क्या करना है आपको, मशीन के नीचे जो आपका रैक में जो बटन गार्ड है, ठीक है, उसको लगाना है। तो उसको लिए क्या करोगे आप, मशीन को थोड़ा ऐसा हिलाओगे और उसके नीचे देखोगे 4 लेग है। ठीक है, तो 4 लेग को आपको खोल के इसको बटन में आपको फिक्स करना है। तो फिक्स करने के बाद जब आप दोबारा इसको लगाओगे, तो ये जो नाट है आपका लेग का, जो नाट है, वो नाट आपका प्रॉपरली एकदम बॉडी के साथ, जैसे बॉडी के साथ टच होना चाहिए। अगर ये नाट आपका नीचे रहेगा, थोड़ा सा गैप रहेगा, तो क्या होगा, स्पिन के टाइम में ये हिलेगा और आपका धीरे धीरे लेग आपका ब्रेक हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद मशीन का देखो पीछे में, मशीन का पीछे में चारों ट्रांसपोर्टेशन बोल्ट होता है। इसको हम क्या बोलते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन बोल्ट बोलते हैं। ये चारों जो ट्रांसपोर्टेशन बोल्ट है, वो मशीन का जो ड्रम होता है, ड्रम बॉडी के साथ फिक्स होता है। तो फर्स्ट आपको ये जो चारों ट्रांसपोर्टेशन बोल्ट है, उसको ऐसे खोलना है। इसमें 13 नंबर इंच लगेगा। ऐसे 1 2 3 और 4 चारों बोल्ट को आपको खोलना है। ठीक है, नहीं तो क्या होगा, स्पिन का टाइम में आपका ड्रम टूट जाएगा। और खोलने के बाद ये जो मेरा किट में जो चारों कैप दिया हुआ है, एक कैप को वहाँ पे प्रॉपरली फिक्स करना है। कैप को अगर प्रॉपरली फिक्स नहीं करोगे तो वहाँ से चूहा या कुछ कीड़े मकोड़े घुस सकते हैं। ठीक है, तो ये चारों कैप को वहाँ पे फिक्स करना है। और जो चारों बोल्ट आपने खोला है, तो चारों बोल्ट को कस्टमर को हैंड ओवर कर देना है, ताकि इन फ्यूचर कस्टमर कभी भी मशीन को दूसरे जगह पे शिफ्ट करे तो उस टाइम आपको कस्टमर को कोई परेशानी ना हो। उसके बाद आपका जहाँ पे लगाओगे ड्रेन पाइप जो है, ड्रेन पाइप हमेशा हम बोलते हैं 80 से 100 सेंटीमीटर ऊपर रहना चाहिए। मतलब ये जो फिक्स्ड है, इसको खोलना नहीं है। ठीक है, उसके बाद अगर पाइप को आप इस तरफ नहीं लेके आपको इस तरफ फिक्स करना है, ठीक है, तो इस तरफ आप ऐसे कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारा यहाँ पे एक ब्रैकेट भी दिया है। ठीक है, तो आप क्या करोगे, इस ब्रैकेट के अंदर से इसको घुसाओगे, तो ऐसे आपका टूटा हो जाएगा। फिक्स होके आप उसको फिक्स करोगे। अगर आपको बेसिन में रखना है तो इसको ऐसा घुमा के आप बेसिन के अंदर घुसा दो। ठीक है, हाँ, इसको यहाँ पे घुसा दो। ठीक है, तो मान लो यहाँ पे बेसिन पे रखना है, तो इसको ऐसे बेंड करके यहाँ पे बेसिन पे रख दो। बेसिकली ये जो ब्रैकेट दिया हुआ है, इसके अंदर से तुमको इस पाइप को घुसाना है। ठीक है, अगर दूसरा कहीं और देखना है कि ये जो पाइप ड्रेन है, ड्रेन वाटर दोबारा मशीन के सामने में नहीं आना चाहिए, तो आपका क्या होगा, मशीन ख़राब हो जाएगा, रस्ट आ जाएगा। इसमें हमेशा ये ध्यान में रखोगे, फ्रंट लोड में हमेशा 15 एम्पियर का सॉकेट लगता है। ठीक है, तो कस्टमर घर पे आपको देखना है कि पावर वोल्टेज सारे सही है कि नहीं, और 15 एम्पियर का सॉकेट होना चाहिए। ये तो हो गया आपका फर्स्ट ये। ठीक है, और पीछे में और एक चीज़ है, जहाँ पे आप वाटर इनलेट फिक्स करोगे, यहाँ पे आपको वाटर पाइप जो है वो फिक्स करना है। और कस्टमर को बताना है कि यहाँ पे एक फ़िल्टर रहता है। तो कभी ऐसा हो कि पानी ज़्यादा नहीं आ रहा, जल्दी ना आए, या पानी आने में देर हो रहा है, पानी नहीं आ रहा है, तो उस केस में कस्टमर को बोलो कि देखो ये फ़िल्टर आपका साफ़ है कि नहीं। अगर ये फ़िल्टर साफ़ नहीं होगा, ब्लॉक हो जाएगा, तो भी आपका पानी का प्रेशर नहीं आएगा। तो ये कस्टमर को एजुकेट करना है साफ़ होने के लिए। ठीक है, उसके बाद मशीन का सामने आओगे तो यहाँ पे मेरा एक इमरजेंसी की दिया हुआ। ठीक है, तो इमरजेंसी की से आप क्या करोगे, इसको खोलना पड़ेगा। टेस्टर से या कॉइन से आप इसको खोल सकते हैं।
या आप टेस्टर से इसको खोलो, ठीक है, हम दिखा दे रहे हैं। तो टेस्टर से या चाबी से भी वो खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, अगर मान लो आपका पावर चला गया मशीन चलते चलते और डोर आपका नहीं खोल रहा है, तो उस केस में कस्टमर इससे आपको डोर लॉक को खोल सकते हैं। दूसरा, पानी आपको कस्टमर को इमरजेंसी ड्रेन करना है, तो उस केस में आप कस्टमर यहाँ से पानी को ड्रेन कर सकते हैं। क्या करेगा, यहाँ से कस्टमर पानी को ड्रेन करेगा। और ये है आपका फिल्टर। तो ये फिल्टर कभी कस्टमर को बताना है, ये चीज़, इस फिल्टर को यहाँ से क्लीन करना है बीच बीच में, ठीक है। नहीं तो क्या होगा, यहाँ पे अगर कचरा जमा हो जाएगा, या जब भी कोई इंजीनियर आप जाओगे सर्विस करने के कस्टमर को कोई ब्रेकडाउन कॉल में, उस टाइम भी आप इसको प्रॉपर्ली एक बार देख लो आपका ड्रेन लाइन प्रॉपर क्लियर है कि नहीं। तो क्या होगा, यहाँ पे अगर कचरा फंस जाएगा तो क्या होगा, प्रॉपर्ली ड्रेन नहीं होगा, मशीन में आपका प्रॉब्लम आएगा। तो ये सारी चीज़ आपको कस्टमर को एडुकेट करना। और जैसे बताया कि ड्रेन पाइप जो है इसका 80 to 100 सेंटीमीटर ऊपर रखना है, वो चीज़ आपको कस्टमर को भी बताना है। क्योंकि कभी क्या होता है कि आप डेमो दे के चले जाएँ और 2 दिन बाद, 7 दिन बाद या महीने बाद कस्टमर को मशीन को शिफ्ट किया, तो उस टाइम कस्टमर को पता नहीं चलेगा, वो ड्रेन पाइप को नीचे गिरा देगा। अगर उसको ड्रेन पाइप छोटा पड़ेगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, फिर मशीन में एरर आ जाएगा। उसके बाद ये आता है मेरा डिटर्जेंट बॉक्स। कस्टमर को बोलोगे कभी भी आप कस्टमर फ्रंट लोड यूज़ कर रहा है तो उसमें 100% वो मैटिक डिटर्जेंट या लिक्विड डिटर्जेंट यूज़ करें। अगर झाग ज़्यादा, डिटर्जेंट ज़्यादा हो जाएगा, झाग ज़्यादा होगा तो क्या होगा, यहाँ से पानी ओवरफ्लो होगा, ठीक है। ये जो 1 नंबर पाइप है डिस्पेंसर, यहाँ पे कस्टमर को डिटर्जेंट नहीं देना है, ठीक है। ये ओनली प्री वॉश में आपका पानी आएगा, उसके बाद यहाँ पे आएगा। तो मेन जो डिटर्जेंट देना है वो 2 नंबर पे ही देना है, ठीक है। और डिटर्जेंट एज पर रिक्वायरमेंट ही दे, ज़्यादा ना दे। ऐसा कि कस्टमर को लगता है कि ज़्यादा देने से ज़्यादा मतलब साफ़ होगा, वैसा नहीं है। और ये जो बीच वाला जो चैम्बर है ये मेरा सॉफ्टनर के लिए, ठीक है। तो अगर कस्टमर कोई कम्फर्ट यूज़ कर रहा है, सॉफ्टनर यूज़ कर रहा है, तो यहाँ पे देगा। उसके बाद कस्टमर को बोलना कि मशीन ऑफ होने के बाद ही डोर को, थोड़ा देर बाद डोर खोले। मशीन जब चल रहा है उस टाइम खोलने की या ज़्यादा ज़ोर से खींचने की कोशिश ना करें, ठीक है। तो इस ये जो हमारा यूनिट है इसमें ये तुम्हारा पावर बटन, ये हमारा पावर बटन है। तो पावर बटन क्या है कि आप एक बार दबाओगे तो पावर बटन ऑन होगा, लेकिन एक बार दबाओगे तो ऑफ़ नहीं होगा। तो कस्टमर को ये बताना है कि ऑफ़ करने के लिए इसको दबा के रखना है। बहुत टाइम क्या होता है कि कस्टमर इसको ऐसे ऑफ़ करने की कोशिश करता है, वो ऑफ़ नहीं होता है, वो कंप्लेन लॉन्च कर देता है। तो ऑफ़ करने के लिए उसको दबाना। तो ये मेरा पावर बटन है, ठीक है। और जब तक आप पावर नहीं दोगे मशीन में पावर आएगा नहीं, ठीक है। ये एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू है। इसके बाद ये प्रोग्राम बटन है, मशीन को प्रोग्राम सेटिंग करने के लिए। यहाँ पे टोटल 16 प्रोग्राम दिया हुआ है, ठीक है। और उसके बाद ये स्टार्ट पॉज बटन है, कोई भी प्रोग्राम आप सिलेक्ट करो उसके बाद आप स्टार्ट को दबा दो तो मशीन ऑटोमेटिक आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग है उस हिसाब से वो ले लेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो है ये एडिशनल फीचर्स है। फर्स्ट है डिले बटन, उसके बाद एक्स्ट्रा रेंज बटन, उसके बाद इंटेंस बटन, उसके बाद स्पीड बटन और टेम्परेचर बटन, ठीक है। तो इसमें जो 16 प्रोग्राम है, फर्स्ट है क्या, कॉटन फास्ट। कॉटन फास्ट में ये 1 घंटे का प्रोग्राम है। हर जो प्रोग्राम है, प्रोग्राम के साथ बेसिकली आपका टेम्परेचर एंड स्पिन का स्पीड का रिलेटेड है, ठीक है। तो वैरी होता है बाय डिफ़ॉल्ट, हर मशीन का एक बाय डिफ़ॉल्ट प्रोग्राम दिया हुआ है। अगर कस्टमर चाहता है कि मेरे को नहीं टेम्परेचर को बढ़ाना है, नहीं टेम्परेचर को मेरे को घटाना है, या मेरे को जो रेंज है वो थोड़ा ज़्यादा करना है, 1 की जगह मेरे को 2 बार करना है, 2 की जगह मेरे को 3 बार करना है, तो उसके लिए ये एडिशनल फीचर्स कस्टमर को दिया है, ठीक है। फर्स्ट जो है कॉटन फर्स्ट, मतलब इसमें आपका कॉटन कपड़ा देगा कस्टमर, लेकिन कस्टमर को थोड़ा जल्दी है, 1 घंटा में वो प्रोग्राम कंप्लीट करना है, ठीक है। तो उस केस में थोड़ा लाइट सॉइल वाला जो कॉटन कपड़ा है वही देना है। उसके बाद है आपका एक्सटेंड 15 मिनट्स, मतलब क्विक वॉश, ठीक है। तो इसमें क्या कस्टमर क्या करेगा, एकदम बिल्कुल लाइट सॉइल वाला कपड़ा देगा जिसमें ओनली मान लो आपका स्वेटिंग का थोड़ा स्मेल है, और 3-4 कपड़ा ही देना है, ठीक है, ज़्यादा कपड़ा देना नहीं होगा।
उसके बाद डेली वॉश, मतलब डेली का जो कपड़ा है, लेकिन डेली का कपड़ा लेकिन जिसमें भी आपका ओनली स्मेल वगैरह हो, ऐसा नहीं कि डेली का कपड़ा हो और बहुत गंदा भी हो, तो वो इसमें आपका साफ ठीक ठाक नहीं होगा। उसके बाद आपका बेबी केयर, जो बच्चा का कपड़ा है, तो बेबी केयर में क्या होता है कि बच्चा का ज़्यादा गंदा होता है, तो उस केस में देखो आप इसका जो टेम्परेचर है इसको आप 90 तक सेट कर सकते हो, ठीक है। उसमें गंदा ज़्यादा होता है, जाम्स ज़्यादा होता है, तो उसके लिए, और ये जीन्स स्पीड भी आप चेंज कर सकते हो। तो जैसे जैसे आप देखोगे स्पिन का स्पीड, आप टेम्परेचर बढ़ाओगे घटाओगे तो उसका क्या टेम्परेचर टाइमिंग में चेंज होता जाएगा। उसके बाद आता है डेलिकेट, जो हमारा कॉस्टली कपड़ा होता है, उसमें क्या होगा, आपका टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा, 30 के ऊपर टेम्परेचर जाएगा ही नहीं, ठीक है। उसके बाद आपका हैंड वॉश, जो जिस कपड़ा को आप नॉर्मल वॉश करना चाहते हो, मतलब ज़्यादा डिटर्जेंट वगैरह भी उसको देना नहीं है, ठीक है, उसमें आपका टेम्परेचर 30 तक जाएगा। उसके बाद सेल्फ क्लीन, जो मशीन का जो टॉप है उसको क्लीन करने के लिए, ठीक है, उसमें आप डिटर्जेंट दे सकते हो, नहीं भी दे सकते हो, लेकिन थोड़ा डिटर्जेंट देना ठीक रहेगा। और अगर आप सिर्फ स्पिन चलाना चाहते हो तो स्पिन में देखिए, स्पिन का जो स्पीड है वो आप यहाँ से चेंज करो। कस्टमर को एक चीज़ एडुकेट करना है, ऐसा नहीं कि मतलब हाई स्पीड पे दोगे तो अच्छा है, जितना हाई स्पीड पे आप रीच करोगे उसमें क्या हो, कपड़ा के लिए ख़राब है। तो कपड़ा कस्टमर को आप एडुकेट करो कि ऐसा नहीं कि हर टाइम कस्टमर हाई स्पीड में ही रील्स करे, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, उसका कपड़ा का जो लॉन्जिविटी है, वो उसका जो रोआ है वो ख़राब हो जाएगा, वो ज़्यादा दिन टिकेगा नहीं। उसके बाद ये आता है आपका हाइजीनिक बेसिकली जो मेडिकेट कपड़ा है, पेशेंट का कपड़ा है, उसमें क्या होता है, जाम्स होता है, बैक्टीरिया होता है, तो उसको किल करने के लिए हाइजीनिक है। और हाइजीनिक में कस्टमर को एडुकेट करना है कि इसमें जब कपड़ा दे तो कॉटन बेस्ड कपड़ा ही होना चाहिए, अगर सिल्क बेस्ड सिंथेटिक बेस्ड होगा तो वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि हाइजीनिक में आपका टेम्परेचर 90 डिग्री में फिक्स, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। तो इस केस में अगर कस्टमर सिंथेटिक कपड़ा देगा, सिल्क कपड़ा देगा, दूसरा कोई कपड़ा देगा, तो क्या क्या होगा, आपका कपड़ा ख़राब हो सकता है। उसके बाद आया जीन्स कपड़ा, ठीक है, जो भारी जीन्स कपड़ा होता है। ये आता है स्पोर्ट्स कपड़ा। स्पोर्ट्स मतलब जो हमारा थोड़ा सिंथेटिक जैसा आपका जो ट्रैक सूट हम पहनते हैं, ठीक है, स्पोर्ट्स का कपड़ा जिसमें गंदा कम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि स्पोर्ट्स मतलब इसमें बहुत ज़्यादा गंदा कपड़ा हमने दे दिया, क्योंकि इसमें आप देखो टेम्परेचर जो है 40 के ऊपर नहीं जाएगा, और ये प्रोग्राम का टाइम भी बहुत कम है, ठीक है। तो अगर ज़्यादा गंदा कपड़ा हमने दे देंगे तो वो साफ़ नहीं होगा। ये अंडरवेयर का है, ठीक है। उसके बाद ये वुलन प्रोग्राम में आप देखो क्या हो, इसका स्पिन जो है 800 के ऊपर नहीं जाएगा, और टेम्परेचर 40 के ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि ज़्यादा टेम्परेचर देने से वुलन कपड़ा आपका ख़राब हो जाएगा। वुलन प्रोग्राम में और इस चीज़ आपको ध्यान देना है कि वुलन प्रोग्राम में आपका जो वॉश होता है उस टाइम ड्राम आपको जल्दी घूमता नहीं है। एक बार मूवमेंट के बाद दूसरा बार मूवमेंट होने में लगभग आपका 2.5 से 3 मिनट लग जाएगा। तो कस्टमर बोल सकते हैं इसमें मूवमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है, मशीन में प्रॉब्लम है। तो कस्टमर को वो चीज़ एडुकेट करना है कि वुलन प्रोग्राम ज़्यादा ऐसा पलटी होगा तो क्या होगा, वुलन कपड़ा आपका ख़राब हो जाएगा। तो ये दिस इज़ द फीचर्स ऑफ दिस यूनिट। तो उसमें वुलन में क्या होगा, आपका बहुत ही स्लो घूमेगा ड्राम, क्योंकि आपका मिक्स कपड़ा, कोई हमारा जो कपड़ा मिक्स होता है उसके लिए ये मिक्स प्रोग्राम है, ठीक है। उसके बाद ये सिंथेटिक कपड़ा, और लास्ट में आपका कॉटन, ठीक है। जो कॉटन कपड़ा हो और गंदा भी हो तो उसके लिए ये कॉटन प्रोग्राम है। उसके बाद हम आते हैं एक्स्ट्रा रेंज पे। अगर कस्टमर को लग रहा है कि मेरे को जो रेंज है उसको घटाना है या बढ़ाना है, तो यहाँ से उसको करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, आपका टाइमिंग भी चेंज हो जाएगा। उसके बाद ये है इंटेंस मतलब बहुत ही गंदा कपड़ा है, ठीक है। कॉटन है उसके ऊपर इंटेंस है, मतलब जो कॉटन का मेरा कपड़ा है जैसे बेडशीट है बहुत ज़्यादा गंदा हो गया, उस टाइम कस्टमर इंटेंस दबा देगा, तो उसमें क्या होगा, प्रोग्राम टाइम और भी बढ़ जाएगा, लगभग 1 घंटा एक्स्ट्रा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका आता है
स्पीड, जो स्पिन का जो स्पीड है वो कस्टमर एज पर रिक्वायरमेंट इसको बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी, लेकिन हर प्रोग्राम का जो बाय डिफ़ॉल्ट प्रोग्राम है, ठीक है, उससे बाहर वो नहीं जा सकता, उसका जो मैक्सिमम लेवल है उससे बाहर नहीं जाएगा, कम हो सकता है लेकिन उससे ऊपर नहीं होगा, क्योंकि हर प्रोग्राम का एक बाय डिफ़ॉल्ट एक प्रोग्राम दिया हुआ है। और ये टेम्परेचर, कस्टमर को लगे कि मेरे को टेम्परेचर ज़रूरत नहीं है तो टेम्परेचर को ऑफ भी कर सकते हैं, और टेम्परेचर एज़ पर रिक्वायरमेंट कस्टमर टेम्परेचर को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। उसके बाद ये आता है आपका डेली वॉश। डेली मतलब कस्टमर चाहता है कि बाद में वॉश हो, ठीक है, तो उसके लिए कस्टमर यहाँ से प्रोग्राम सेट कर सकते हैं। तो फर्स्ट जो डेली प्रोग्राम है बेसिकली वो शुरू होगा 2.5 घंटा से, उसके बाद जितने बार आप इसको प्रेस करोगे आपको आधा घंटा बढ़ता जाएगा, ठीक है। अगर मेरे को 2 घंटा बाद वॉश कर चालू करना है, 2 घंटा बाद मेरा पानी आएगा और मेरा 2.5 घंटा प्रोग्राम है, तो मेरे को मिनिमम 2 और प्लस 2.5 मतलब 4.5 से 5 घंटा यहाँ पे मेरे को टाइमिंग सेट करना पड़ेगा, उसके बाद मशीन को ऑन करते हैं, ठीक है। तो ये जो टाइमिंग मैंने दिया मतलब 5.5 घंटा के बाद वो प्रोग्राम मेरा पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये हो गया आपका डिले प्रूफ। तो ये हो गया आपका फीचर्स। कभी आपको ये दोनों है आपका चाइल्ड लॉक। चाइल्ड लॉक क्या है कि आप कोई भी एक प्रोग्राम ऑन कर दिए, ऑन करने के बाद दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना, तो ये लॉक हो जाएगा, मतलब अभी आपका कोई भी बटन काम नहीं करेगा, ठीक है। तो पावर ऑफ करके ऑन करना है या मशीन बंद होने से पहले मशीन को आपका चाइल्ड लॉक को हटा देना है। ठीक है, तो पावर ऑफ करके ऑन करने की चाइल्ड लॉक नहीं जाएगा, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, दोबारा आपको इसको सॉरी तो मेरा लॉक हट गया। अभी एक चीज़ है, जैसे मैं प्रोग्राम चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, अच्छा किसी मशीन में एक प्रोग्राम होता है जो मैं अभी बता दे रहा हूँ, उसमें होता है कि नाइट वॉश। नाइट वॉश में बेसिकली क्या होता है कि रात को प्रोग्राम की कस्टमर मान लो उसका दिन में दोनों हस्बैंड वाइफ बाहर चले जाते हैं, रात को उसको वॉश करना है, तो नाइट वॉश में क्या होगा, बेसिकली आपका कोई बीप साउंड नहीं होगा, जैसे साउंड नहीं होगा जब मशीन का प्रोग्राम ख़त्म होगा, कोई साउंड नहीं होगा, और जब मशीन का प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा तब क्या होगा, वो धीरे धीरे आपका पलटते रहेगा, मतलब क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज ड्राम आपका घूमता रहेगा बिल्कुल स्लो, ठीक है, ताकि कपड़ा में कोई खरोच ना आ जाए, और ये 8 घंटा तक कंटिन्यू चलता रहेगा ऐसा, उसके बाद जाके बंद होगा। जैसे इसमें अभी घुमा रहा हूँ तो कोई साउंड नहीं आ रहा है, तो ये कोई भी कस्टमर आप बोल सकते हैं कि मेरा मशीन में बीप साउंड क्यों नहीं हो रहा है, मेरा पड़ोसी में तो होता है, मेरे को क्यों नहीं हो रहा है, या बीप साउंड हो रहा है, कस्टमर बोल रहा है मेरा पड़ोसी को तो बीप साउंड नहीं होता है, मेरे को क्यों हो रहा है, ठीक है। तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, बट ये चीज़ आपको हर यूज़र मैनुअल में मेंशन होगा। तो कस्टमर के घर में आप जब जाओगे तो यूज़र मैनुअल पूरी कस्टमर को बताना है पढ़ के। ठीक है, यूज़र मैनुअल में सारी चीज़ कस्टमर को बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कस्टमर को बता दिया गया कि कैसे अलार्म को ऑफ करना है, कैसे अलार्म को ऑन करना है। तो हर मॉडल का जो है उसका यूज़र मैनुअल लगा हुआ है। तो इसमें क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट इसको प्रोग्राम को आपको स्क्रीन में लाना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे जो एक्स्ट्रा रेंज और जो डिले बटन है दोनों बटन को एक साथ प्रेस करना है। आपका बीप साउंड ऑन है, फिर इसको आपको ऑफ करना है।
तो बीप आपका ऑफ हो जाएगा। ठीक है, तो इस हिसाब से कस्टमर को पूरा फीचर्स आपको बता देना है। ठीक है, किसी में और एक चीज़ आएगा, प्रोग्राम आएगा ड्यूवेट। ठीक है, जो यहाँ पे न्यू है ड्यूवेट बेसिकली ये आपका भारी कपड़ा के लिए। और एक चीज़ आपको मैं बता दे रहा हूँ कि कभी भी मशीन में कोई आप डिस्प्ले पीसीबी चेंज कर रहे हो तो उसमें आपको 100% मॉडल सिलेक्शन करना पड़ेगा जो आपका सर्विस मैनुअल में दिया हुआ है। ठीक है, तो पर्टिकुलर उस मॉडल के हिसाब से वहाँ पे आपको मॉडल सिलेक्शन करना है। तो जैसे ई मॉडल है, ये कौन सा मॉडल है मेरा HW70IM12636 TNZP। ठीक है, HW मतलब हायर वॉशर, 70 मतलब ये 7 kg का है, IM मतलब ये आपका मोटर कन्वर्शन फ्रीक्वेंसी कन्वर्शन है, जैसे ये इन्वर्टर मोटर है उसके लिए है। और बाकी ये जो है आपका 636T है, ये इसका आपका प्रोडक्शन सीरीज़ है। ठीक है, तो इस मॉडल की जब पीसीबी आप चेंज करोगे तो उस कंडीशन में इसका मॉडल के हिसाब से यहाँ पे मॉडल सिलेक्शन करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, मशीन को पहले पावर ऑफ करना पड़ेगा। तो पावर ऑफ करने के बाद क्या करना पड़ेगा आपको, जो एक्स्ट्रा रेंज जो बटन है इसको प्रेस करके आपको पावर को ऑन करना। तो C73F बाय डिफ़ॉल्ट ये आएगा। कौन है जो मशीन का है, अगर वो आ रहा है इस मॉडल के हिसाब से C73F आना चाहिए, तो C73F ही आ गया। ठीक है, तो इसका हिसाब से मॉडल सही है। मान लो इसका हिसाब से ये नहीं आया, दूसरा कोई प्रोग्राम आया, तो मेरे को कैसे सेट करना है, मेरे को ये प्रोग्राम वाला जो नॉब है इसको घुमाना है। तो इसको हम जैसे जैसे घुमाते जाएंगे यहाँ पे ये चेंज होता जाएगा। अगर मान लो इसका मॉडल का जो है C7DF है, तो जैसे C7DF आ जाएगा मेरे को ये जो टेम्परेचर बटन है इसको दबा, पास हो गया, दैट मीन्स वो मॉडल इसमें सिलेक्ट हो गया। अभी मैं दोबारा फिर इसको चेक करता हूँ तो मेरे को वही वाला मॉडल यहाँ पे आएगा। ठीक है, तो फिर मैं अगर एक्स्ट्रा इंच बटन दबा के देखता हूँ कि इसमें कौन सा मॉडल है, तो C7DF है, लेकिन इसका मॉडल एक्चुअल क्या है C73F। तो मेरे को फिर इसको घुमा घुमा के वो C73F ही लाना है इसमें। जब तक ये नहीं आएगा मेरे को ऐसा घुमाना है। आईडी प्रूफ काय C73F आ गया, फिर मेरे को टेम्परेचर बटन दबा देना। अगर कभी गलत मॉडल आपका सिलेक्ट हो जाएगा तो हीटर का पीछे जो आपका सेंसर है, हीटर सेंसर है, उस जैक को निकालो, फिर मशीन को ऑन करो, प्रोग्राम बटन को 2 बार घुमाओ और मशीन को ऑफ करो। उसके बाद फिर दोबारा आप उस सेंसर को जैक लगा के उसके बाद आप मशीन को ऑन करो। और एक चीज़ है, कभी भी आपको लग रहा है कि मशीन में आपको कुछ प्रॉब्लम है, आपको पता नहीं चल रहा है, मोटर में प्रॉब्लम है, आपका सेंसर में प्रॉब्लम है, आपका डोर लॉक पे प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आपका यहाँ पे टेस्ट मोड है। तो टेस्ट मोड के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मशीन को पावर को ऑफ करना पड़ेगा। ठीक, तो ऑफ कंडीशन में आपका इस मॉडल में, पर्टिकुलर इस मॉडल में आपको स्पीड और इंटेंस ये दोनों बटन को प्रेस करके पावर को ऑन करना है। तो टेस्ट लिखा आ जाएगा और इसका जो मॉडल है वो आ जाएगा। तो C7CF इसका मॉडल्स है, वो भी हम चेक कर सकते हैं सेम मॉडल आपका आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और टेस्ट आ जाएगा। उसके बाद हमको स्टार्ट को दबाना है। तो जैसे स्टार्ट को दबाएंगे फास्ट तो डोर लॉक चेक करेगा और यहाँ पे 8888 आ जाएगा। उसके बाद आपका फर्स्ट इनलेट जो 2 वाल्व है, फर्स्ट वाला वाल्व पे सप्लाई आएगा, उसके बाद सेकंड वाला वाल्व पे सप्लाई आएगा, और उसके बाद दोनों सप्लाई वाल्व जो है वो एक साथ ऑन होगा। तो यहाँ पे जैसे पानी अभी नहीं आ रहा है तो उसके चलते वो यहीं पे वो रुक जाएगा। ठीक है, अगर पानी आएगा तो क्या होगा, दोनों वाल्व ऑन होने के बाद वो हीटर को सप्लाई देगा, यहाँ पे 6666 आ जाएगा। फिर वो क्या करेगा, ड्रेन पंप को सप्लाई देगा, यहाँ पे 5555 आ जाएगा।
और फिर वो मोटर को सप्लाई देगा। तो पहले मोटर स्लो घूमेगा, डबल फुट आ जाएगा, और फिर वो मोटर जो है हाई स्पीड पे घूमेगा। मैक्सिमम जो उसका स्पीड है इसका 1200 आरपीएम है, उस 1200 आरपीएम में घूमेगा और डबल फुट आ जाएगा। और ऑफिस जहाँ पे मेरा मशीन रुक जाएगा दैट मीन्स प्रॉब्लम मेरा वहीं पे है, या आपको डायरेक्ट एरर कोड भी आ सकता है। ठीक है, तो मान लो इसका डोर खोल दिया, मैंने डोर खोल के अभी चेक करते हैं दिखाता है। तो मेरे को क्या करना है कि स्पीड और इंटेंस दोनों बटन को दबा के मैं इसको पावर को ऑन करना। तो टेस्ट आ गया, अभी मैं स्टार्ट को दबाऊंगा। अभी वो डोर लॉक को चेक कर रहे हैं। ठीक, तो मेरा डोर लॉक नहीं है, डोर खुला है। ठीक है, अगर डोर लॉक मेरा ख़राब भी होता तो ये मेरे को पता चल जाता है कि प्रॉब्लम मेरा डोर लॉक पे, कि आप यहाँ पे डोर लॉक का जो E2 एरर है वो आ गया। ठीक है, तो आप टेस्ट मोड से भी आपको पता चल सकता है कि मशीन में एक्चुअल में कहाँ पे प्रॉब्लम है। तो बेसिकली आप जब कस्टमर पॉइंट पे डेमो देने जाओगे तो आपको प्रॉपरली, जो फ्रंट लोड मशीन है बहुत ही कॉस्टली मशीन है। ठीक है, तो प्रॉपरली कस्टमर को भी गाइड करना है कैसे इसको यूज़ करना है, और प्रॉपरली इसका जैसे मैंने बताया कि आपको बटन कवर प्रॉपरली लगाना है, लेग को प्रॉपरली फिक्स करके इसका जो लेवल है लेवल को बराबर रखना है। ड्रेन जो पाइप है ड्रेन पाइप को आपको बराबर रखना है। ठीक है, मतलब 80 to 100 सेंटीमीटर के बीच में रखना है हाइट में। नहीं तो क्या होगा, आप ड्रेन पाइप नीचे गिरा दोगे तो आपका ड्रेन पानी ऑटोमेटिक आपका ड्रेन हो जाएगा, मशीन आपका चलेगा नहीं और उसमें एरर आ जाएगा और कस्टमर सोचेगा आपका मशीन में प्रॉब्लम है। ठीक है, तो पीछे में जो फिल्टर है पहले भी बताया कि फिल्टर भी कस्टमर को बोलना है कि बीच बीच में क्लीन करने के लिए। नहीं तो क्या होगा, उसमें पानी आएगा नहीं, कस्टमर सोचेगा हमारा मशीन में प्रॉब्लम है और कस्टमर कॉल बुक कर देगा। ठीक है, तो ओके, थैंक यू।